अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये करोला एसी सैलून का सिलेक्टर स्विच का मसला आया हुआ है। सिलेक्टर स्विच खोल रहे हैं इसको। ये है इसका सिलेक्टर स्विच का ग्रिप और ये गियर लीवर की केबल होती है। ये फिटिंग खोल रहे हैं इसकी। वीडियो बना रहे फिलहाल और बाद में आवाज डाल देंगे। वीडियो बन रही है।